आपको एक चीज़ के ऊपर गौर करना पड़ेगा। पहले मैं कर लेता हूँ ऑन। तो जैसे आप देख रहे हैं गाड़ी के जो किलोमीटर हैं वो नज़र आने चाहिए। हाँ, और गाड़ी के जो पहले स्टूफ है ना उसके ऊपर आपने गाड़ी की कर देनी है। तो सबसे पहले टेलीफोन और ओके वाला जो है ना ये दबा कर रखना है थोड़ी देर के लिए, और उसके बाद ये आ गया। तो जैसे नीचे जाएंगे आपको इंग्लिश में मैंने कर दिया, पहले जर्मन में था। तो देख रहे हैं आपको नीचे नज़र आ गया तो नीचे आ जाएगा पैड रिप्लेसमेंट, मतलब ब्रेकों को चेंज करने के बारे में लिखा गया है। तो इसके ऊपर मैं ओके दबाऊंगा। तो अभी मैं जैसे ही ओके दबाऊंगा आपको आवाज़ आएगी कि जो गाड़ी की जो ब्रेक है वो वापस चली जाएंगी, ताकि मैं गाड़ी की ब्रेकों को रिमूव कर सकूं। आप जैसे कि देख सकते हैं पीछे शोर चल रहा है कि वो गाड़ी की जो ब्रेक है वो वापस जा रही है। अभी देख सकते हैं वो बकायदा वापस जा चुकी हैं। तो अभी गाड़ी की पीछे वाली ब्रेकें चेंज करते हैं और आपको बताते हैं। कर देते हैं।
ब्रेक डाल राइट। और जब आप फिक्स करें तो एक मरतबा ये और फिर दूसरी साइड पर जाएं। गाड़ी की ब्रेकों की ये स्प्लिट हमने कर दी, गाड़ी की ब्रेकें चेंज कर दी हैं। अभी दोबारा इसको ओके के ऊपर दबाएंगे, जिससे गाड़ी की जो इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक है वो वापस अपनी पोजीशन पर चली जाएगी। तो दबाते हैं यहाँ पर, तो देखते हैं। ओके, तो ब्रेक अपनी पोजीशन पर जा चुकी है। अभी एक और करते हैं, अभी खोलते हैं गाड़ी का और गाड़ी का ब्रेक ऑयल जो है ना वो चेंज देखते हैं। हाँ, गाड़ी का ब्रेक ऑयल बिल्कुल ठीक है, क्योंकि मैंने पहले निकाल लिया था, तो अभी इसकी बिल्कुल ठीक है।